बीन ने 50 लाख की मशहूर पेंटिंग पर छींक देता है। उस पर गंदगी देखकर बीन उसे रुमाल से साफ करने की कोशिश करता है, लेकिन उसे पता ही नहीं चला कि रुमाल पर स्याही लगी है, जिससे पेंटिंग और भी खराब हो गई है। बीन पूरी तरह से घबरा गया और जल्दी से दरवाजा बंद कर देता ताकि कोई कमरे के अंदर ना आए। फिर उसने पेंटिंग उतार दी और अपने कपड़ों से पोंछने लगा, मगर फ्रेम से पेंटिंग जमीन में गिर गई और घबरा के जूतों से पेंटिंग पर चढ़ गए। वो अपनी गलती को छुपाने के लिए पेंटिंग को सफेद कपड़े में लिपेट कर स्टोर रूम में ले गए, जहां उसे पेंट थिनर की एक बोतल मिली। बीन पेंटिंग पर रगड़ दिया, जिससे पेंटिंग से नीली स्याही पूरी तरह से मिट जाती है और पेंटिंग पहले जैसी हो जाती है। बीन ने राहत की सांस ली। जैसे ही उसने थिनर दूर रखा और पीछे मुड़कर देखा तो उसके पैरों के नीचे से जमीन खिसक गई। 50 लाख की पेंटिंग से बुलबुले उठने लगे। उसने जल्दी से रुमाल लेकर बुलबुले साफ किए, मगर बीन का पूरा शरीर कांप उठा और लास्ट में 50 लाख की खूबसूरत पेंटिंग बिना सिर वाली भूत बन गई।